हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल अम्बाला ब्लॉगर मीरा शर्मा पे। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज की वीडियो है जो रिक्वेस्टेड वीडियो है, मुझसे किसी ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं ये वीडियो बनाऊं, तो उन्हीं के कहने पे मैं ये वीडियो बना रही हूं। वैसे तो मैंने एक दो वीडियो इसके साथ की और अपलोड की हुई है, लेकिन उन्होंने मुझसे कई बार रिक्वेस्ट की कि प्लीज़ आप मुझे ये वीडियो बना दीजिए मेरे लिए। तो उनके लिए ये वीडियो बना रही हूँ मैं। और यहाँ पर मैं उनका नाम भी लूँगी। उनका नाम है ज्योति प्रकाश। हाँ हाँ जी, यही नाम है उनका, ज्योति प्रकाश। तो चलिए ज्योति भैया, देखिए मैं आपके लिए ये वीडियो बना रही हूँ। और प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियो को फुल वॉच नहीं करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग को वीडियो को फुल वॉच किया करिए। और ऐसे ही कमेंट कर देते हैं आप लोग, वीडियो के अंदर नहीं देखते हैं कि वीडियो में क्या है क्या नहीं है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को फुल देखिए, तभी आप लोगों को पता चले। लोग वीडियो को फुल वॉच करिए, तभी तो आप लोगों को पता चलेगा कि वीडियो के अंदर है क्या। और बिना देखे अगर आप लोग कमेंट कर देंगे तो फिर वीडियो की रैंकिंग तो ख़राब ही होगी और मेरे चैनल पे भी इसका बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ेगा। तो प्लीज़ आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है, आप लोग वीडियो को फुल वॉच करिए। और यहाँ पर मैं एक बात और बोलना चाहूँगी कि जो जितने भी यूट्यूबर्स हैं, या कोई छोटा है कोई बड़ा है, तो उसको बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में, उसको एडिट करने में। और ख़ास करके एक लेडीज़ जो है, मैं समझ सकती हूँ, उसको घर का भी काम करना है, बच्चों को भी देखना है और वाईटी पर भी एक्टिव रहना है। तो मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। उस मेहनत को थोड़ा सा ध्यान रखिए। थोड़ा सा आप अगर वीडियो देख लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसको बहुत हौसला मिलेगा। अगर आप एक लाइक कर देंगे तो आपके एक लाइक से उसको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, लेकिन आपको शायद कोई फ़र्क ना पड़े। लेकिन हम यूट्यूबर्स जो हैं उनको बहुत ज़्यादा हौसला उनका बढ़ता है आपके एक लाइक से। तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करा करिए, किसी के भी वीडियो पे जाइए। मैं आप ये नहीं कह रही कि सिर्फ मेरे वीडियो पे करिए, आप किसी भी यूट्यूबर के वीडियो पे जाइए, उसको लाइक ज़रूर करिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो। अदरवाइज़ आप अनलाइक भी दे सकते हैं, ऐसी बात नहीं है कि अगर लाइक ही देना है। अगर आपको जैसा भी आपको वीडियो अच्छी लगी है, बुरी लगी है, जो भी है, आप कमेंट कर सकते हैं, आप लाइक या अनलाइक भी दे सकते हैं, लेकिन प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करिए। तो चलिए फिर अब हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, क्योंकि मैं आपको बोर कर रही हूँ। हम लोग अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए फिर हम वीडियो शुरू करते हैं अपनी। मुझे जिस वीडियो की रिक्वेस्ट आई थी वो है सीजनिंग की और नोज़ ब्लोइंग की। तो सबसे पहले मैं नोज़ ब्लोइंग का करके दिखा रही हूँ आप लोगों को। तो चलिए फिर हम लोग अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। और नोज़ ब्लोइंग उन्होंने कहा था वॉश फेशन में करने के लिए, तो वो चीज़ मेरे पास अभी है नहीं, मतलब हमारे पास है नहीं वॉश फेशन। तो जब भी कभी होगा तो एक वीडियो ज़रूर इसका मतलब बनाऊंगी मैं। तो अभी मैं फ़िलहाल ऐसे ही कर रही हूँ। और वैसे मुझे ज़ुकाम वगैरह नहीं है, तो नोज़ ब्लोइंग पता नहीं होगी कि नहीं होगी, मुझे नहीं पता है। तो जैसे भी बनेगी वीडियो प्लीज़ आप लोग अच्छे से देखना। और अगर अच्छी लगे आप लोगों को तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना वीडियो पे कि आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। तो चलिए फिर हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो नोज़ ब्लोइंग तो हुई नहीं है मेरी, तो चलिए सीजनिंग का वीडियो बनाते हैं। और सीजनिंग के लिए मैंने मिर्च वगैरह कुछ नहीं ली है, ये स्टिक बनाई है मैंने, 2 स्टिक बनाई है, कागज़ की है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। और अगर मिर्च से बनाऊंगी या किसी मतलब मसाले वगैरह से करूँगी तो हो सकता है शायद मेरे नोज़ वगैरह में लग जाए, तो बहुत ज़्यादा जलन मारने लग जाता है, तो इसलिए नहीं बना रही हूँ उससे मैं। तो फ़िलहाल के लिए मैं इसी से ही बना रही हूँ। तो देखते हैं मुझे छींक आती है या नहीं आती है। तो इस वाले नोज़ से भी करके देखते हैं। इस वाले से तो किया है, फ़िलहाल अभी आई नहीं है मुझे छींक।
ही नाक पे मैंने किया था, तो एक ही नाक से छींक आई, अभी इस वाले नाक से नहीं आई है। एक बार और ट्राई करूँगी इस वाले नाक से, दूसरे वाले पेपर से। तो चलिए देखते हैं कि होता है कि नहीं होता है। और आँख में मेरे आंसू आ गए। तो इस वाले नाक से नहीं हो रहा है, इस वाले नाक से नहीं हो रहा है। तो चलिए फिर अब मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड कर रही हूँ। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।